Hello students, welcome to my channel. In the previous lecture we have discussed phase shift oscillator. So in this lecture we will discuss Wien bridge oscillator. Clear? So what we have, firstly we will draw its circuit diagram. So bachcho, ye basically a two stage oscillator hai. So in this case, firstly we will draw two common emitter transistors. So suppose we have two PNP transistors and they are connected in common emitter mode. So we have this diagram. Both the transistors are connected in voltage divider biasing arrangement. So we have this one and this is grounded. Clear? So this terminal is also grounded and these are connected to a supply which is VCC. Clear? So from the output of first circuit we have a coupling capacitor, this one. So we can connect the output of the first transistor with the base of the second transistor through the coupling capacitor. Again we have one more coupling capacitor for the feedback arrangement. So output is taken from this terminal and this is grounded and this is our output voltage. Clear? In this case bachcho, jaise naam se pata chal raha hai, we have a bridge circuit. Clear? So we have one bridge circuit like this. We have a particular arrangement that is in the form of bridge. Clear? Jaise aapne Wheatstone bridge padha tha lower classes mein. Theek hai? So we have a coupling capacitor and this is connected to the base of the first transistor. This terminal bacho is grounded and from this point we have connected the output of the second terminal. Clear? From the output of the second transistor we have taken a feedback to the bridge circuit. Clear? And this is connected with the emitter of the first transistor. Clear? So bachcho, this is simple circuit for the Wien bridge oscillator. Pehle main isko explain kar deta hu. So what we have, suppose this is a resistance R1, this is capacitor C1, this is R2, this is C2 and this is a resistance R3, this is a resistance R4. Clear? This is coupling capacitor number 3, this is C1, C2 and this is C3. So resistance R4 yahan pe hai, to ye resistance bacho R5, R6, R7, R8, R9, R10 and this is R11. Clear? So this is C1, C2, C3 and this capacitor is C4 and the last capacitor is C5. Clear? It means that in this circuit we have 11 resistances and 5 capacitors. Clear? So these C3, C4 and C5 are called as the coupling capacitors. Clear? So this is much what? This is simple arrangement of PNP transistor in common emitter mode. Clear? This is again PNP transistor in common emitter mode. Clear? So we know the configuration of voltage divider biasing arrangement. Clear? So now this is what R1, C1, R2, C2, R3, R4 forms a bridge circuit which is used for the stabilization purpose. Clear? So in this case bachcho, agar hum dekhe dhyan se, this is the input
terminal for the circuit and this is the output terminal for the circuit. Clear? This is the input of the amplifier number 1 and this is the output of the amplifier number 2. Clear? हमें पता है कॉमन इमीटर बाइसिंग अरेंजमेंट में कॉमन इमीटर सर्किट में बच्चों एक जो हमारा ट्रांजिस्टर है इट प्रोड्यूसेस अ फेज शिफ्ट ऑफ ये कितने की फेज शिफ्ट पैदा करेगा बच्चों 180 डिग्री की. क्लियर? बट अकॉर्डिंग टू बार्क हेजन क्राइटेरिया वी नीड द फेज शिफ्ट मस्ट बी 360 डिग्री. क्लियर? सो आउटपुट और इनपुट के जो बीच का फेज डिफरेंस है वो कितना होना चाहिए बच्चों? दैट मस्ट बी 360 डिग्री. क्लियर? सो 180 डिग्री तो इसने पैदा कर दिया फेज शिफ्ट. सो एडिशनल 180 डिग्री इज द फेज शिफ्ट व्हिच इज प्रोवाइडेड बाय द सेकंड सर्किट. क्लियर? सो दिस सर्किट इज सिंपली कॉल्ड एज इन्वर्टर सर्किट. क्लियर? ये क्या करता है, जो ऑसिलेशन यहाँ पे आ रही है उनको जस्ट इन्वर्ट कर देता है. मीन्स इट प्रोड्यूसेस अ फेज शिफ्ट ऑफ 180 डिग्री. क्लियर? सो इट इज कॉल्ड एज इन्वर्टर सर्किट. एंड दिस सर्किट विच इज द पीएनपी ट्रांजिस्टर इन द कॉमन मीटर बाइसिंग मोड एंड दिस इज यूज फॉर द प्रोडक्शन ऑफ ऑसिलेशंस एंड इट्स एंड इट इज यूज एज एम्पलीफायर. क्लियर? सो ये एक तो ऑसिलेटर की तरह काम कर रहा है. ठीक है? सो इट, मैं इसे लिख देता हूँ, इट प्रोड्यूसेस ऑसिलेशंस एंड इट इज यूज्ड एज एन एम्पलीफायर. क्लियर? तो इसका मतलब ये हुआ बच्चों, ये वाला सर्किट हमारा ऑसिलेटर की तरह भी काम कर रहा है और हमारा एम्पलीफायर की तरह भी काम कर रहा है. ठीक है? सो दीज आर द फंक्शनिंग ऑफ टू एम्पलीफायर्स. सो दिस इज द आउटपुट विच इज कनेक्टेड टू द ब्रिज सर्किट. क्लियर? हमने ऑलरेडी बच्चों पढ़ा हुआ है कि जो ऑसिलेटर्स हैं उनकी जो ऑसिलेशंस हैं वो किस तरह की होती है, वो डैम्प्ड टाइप की होती हैं. ठीक है? उनको अनडैम्प्ड बनाने के लिए हमें कुछ फीडबैक करनी पड़ती है. तो हमने क्या किया, आउटपुट से कुछ कंपोनेंट लिया और ब्रिज सर्किट को दे दिया. क्लियर? सो दिस सर्किट इज बेसिकली यूज फॉर द स्टेबलाइजेशन पर्पज. क्लियर? तो इसको कैसे स्टेबलाइजेशन के लिए हम यूज करते हैं, वी विल एक्सप्लेन द मैथमेटिकल पोर्शन. एंड वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग, दिस आर फोर रेजिस्टेंस इज रिप्लेस्ड बाय टंगस्टन लैंप, रिप्लेस्ड बाय टंगस्टन लैंप. क्लियर? तो हमने आर फोर रेजिस्टेंस की बजाय बच्चों यहां पे क्या लगा दिया, एक लैंप लगा दिया और वो बना किस चीज का है, टंगस्टन का बना हुआ है. ठीक है? तो इस केस में बच्चों हमारे पास अगर ये ब्रिज जो है अगर बैलेंस्ड होती है तो उससे हमारे पास कंडीशन ऑफ ऑसिलेशंस क्या आएंगी और फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस क्या आएंगी वो हम मैथमेटिकल पोर्शन में देखते हैं. ठीक है? एक चीज आपको और बताता हूं, इसमें ये वाला जो पार्ट है विच कंटेन्स आर वन सी वन आर टू सी टू, दिस इज यूज फॉर पॉजिटिव फीडबैक. क्लियर? एंड दिस पोर्शन इज यूज फॉर नेगेटिव फीडबैक. ठीक है? और एक चीज आपको और बताता हूं, आर वन सी वन आर टू सी टू फॉर्म्स लीड लैग नेटवर्क. क्लियर? एंड दिस आर थ्री आर फोर फॉर्म्स द वोल्टेज डिवाइडर सर्किट. क्लियर? बिकॉज दिस इज द पोटेंशियल वी नॉट एंड विच इज कनेक्टेड टू दिस साइड, अगेन द पोटेंशियल एट दिस पॉइंट इज वी नॉट. क्लियर? सो दिस टर्मिनल इज ग्राउंडेड, इट मीन्स दैट पोटेंशियल बिटवीन दिस पॉइंट एंड दिस पॉइंट इज हाउ मच, वी नॉट. क्लियर? और यहां से लेके अगर बच्चों हम देखें यहां तक, तो हमारे क्या दिख रहा है, एक रेजिस्टेंस आर थ्री दिख रही है, एक रेजिस्टेंस आर फोर दिख रही है. क्लियर? तो अगर हम देखें, लेट द पोटेंशियल हेयर इज वी टू एंड पोटेंशियल हेयर इज वी वन. वी वन बच्चों पोटेंशियल ले लिया हमने अक्रॉस आर टू सी टू एंड वी टू पोटेंशियल ले लिया बच्चों अक्रॉस आर फोर. क्लियर? सो द इनपुट ऑफ द फर्स्ट एम्पलीफायर विच इज वी आई, तो ये क्या होती है बच्चों, दिस इज वी वन माइनस V2. क्लियर? मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करके लिख देता हूं.
So the input of the first amplifier is what? This is V1 minus V2, where V1 is the voltage across R2 C2 and V2 is the potential across R4. Clear? तो ये कितने होते हैं? That we will find out. Clear? तो इसके बाद हम mathematical करते हैं बच्चों. हाँ जी बच्चों, तो अब हम discuss करेंगे mathematical analysis for the Wien bridge oscillator. So what we have mathematical treatment. So in this case we have seen a bridge is there formed by the four resistances R1, R2, R3, R4 and two capacitors C1 and C2. Clear? So if bridge is balanced for balanced bridge, what we have already studied in class 12th. So for the balanced bridge, so the ratio of R3 by R4 is simply equal to, तो मैं एक बार डायग्राम बना देता हूँ बच्चों. हमारे पास क्या था? We have this diagram. This is R1, C1, R2, C2. This is R3. This is R4. यहाँ पे बच्चों अर्थ था, यहाँ पे पोटेंशियल था V0. क्लियर? सो इन दिस सर्किट रेशियो ऑफ R3, सॉरी दिस इज R4, रेशियो ऑफ R3 एंड R4 इज द रेशियो ऑफ वोल्टेज सॉरी रेजिस्टेंस अक्रॉस दिस आर्म टू द रेजिस्टेंस अक्रॉस दिस आर्म. क्लियर? सपोज इट्स नेम इज A एंड दिस इज B एंड दिस इज C. सो व्हाट वी हैव a resistance of AB arm to the resistance of BC arm. Clear? So we know that this is a resistance and this is capacitor. And what is the resistance of the capacitor? It is 1 by eta omega C. Clear? So this is capacitor C1. So its resistance is eta omega C1. Okay? Similarly, resistance of capacitor C2 is how much? 1 by eta omega C2. ठीक है? These two resistances are in series. So, net resistance between A and B is R1 plus XC1. Clear? So, what we have? R3 by R4, which is equal to RAB. The series combination of R1 and C1. This is what? This is R1 plus XC1 divided by resistance across BC. And BC ke andar kya hai bacho? Two resistances R2 and C2 in the parallel connection. Clear? So this is what? R2 XC2 divided by R2 plus XC2. Clear? So what we have used? We have used the formulation for series, which is R1 plus R2 or parallel ka formulation bacho humare paas kya hota hai? R1 R2 divided by R1 plus R2. If two resistances R1 and R2 are in series and two resistances R1 and R2 are in parallel. Clear? So now this is what R1 plus XC1. This is 1 by eta omega C1 divided by, this is what you, R2 into 1 by eta omega C2 divided by R2 plus 1 by eta omega C2. Clear? तो इसको बच्चों हम solve करते हैं. So ये क्या बना? R3 by R4 which is equal to, ये ऊपर चला जाएगा. So ये क्या बना? R1 plus 1 by eta omega C1 into R2 plus 1 by eta omega C2 divided by bacho R2 by eta omega C2. Clear? तो बच्चो इस चीज को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने के लिए अगर हम यहां पे एक कंडीशन ले लें. सपोज R1 is equal to R2 is equal to R.
मतलब दीज टू रेजिस्टेंसेज आर इक्वल एंड द वैल्यू इज कैपिटल आर एंड सी वन इज इक्वल टू सी टू एंड विच इज इक्वल टू सी, मतलब ये वाली दोनों रेजिस्टेंसेज भी मैंने बराबर कर दी, क्लियर, और ये कैपेसिटर भी मैंने दोनों बराबर कर दिए, क्लियर। एंड द रेजिस्टेंस हमारी दोनों की क्या है, कैपिटल आर, और कैपेसिटेंस कितनी है बच्चों, कैपिटल सी। तो ये फॉर्मूलेशन बच्चों क्या बन जाएगा, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख देता हूँ, आर वन को आर लिख देंगे, आर टू को भी आर लिख देंगे, सी वन को सी, सी टू को सी, सी टू को सी, आर टू को आर, ठीक है। तो हमारा फॉर्मूलेशन बच्चों बना आर थ्री बाई आर फोर विच इज इक्वल टू, ये स्केयर हो गया आर प्लस वन बाई आइटा ओमेगा सी होल स्केयर डिवाइडेड बाई, हाँ जी बच्चों अगर मैं देखूं यहाँ से आइटा हमारा ऊपर चला जाएगा, ठीक है, तो ये कुछ इस तरह से बन जाएगा आइटा ओमेगा सी बाई आर, ठीक है, ये वन बाई वन ऑफ समथिंग है, क्लियर। तो दिस इज वॉट, दिस इज आर थ्री बाई आर फोर विच इज इक्वल टू आइटा ओमेगा सी बाई आर विच इज इक्वल टू, तो ये क्या बना बच्चों, दिस इज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी वाला फॉर्मूला लगा देंगे, आर स्क्वायर प्लस वन बाई आइटा स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर प्लस टू ए बी, मतलब आर बाई आइटा ओमेगा सी आएगा, ठीक है। तो अब जो बाहर है हमारे पास टर्म बच्चों, उसको हम अंदर मल्टीप्लीकेशन कर देते हैं, मतलब आइटा ओमेगा सी बाई आर से अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये क्या बनेगा, आर थ्री बाई आर फोर विच इज इक्वल टू, पहली टर्म तो ये आ गई हमारे पास आइटा ओमेगा सी बाई आर इंटू दिस इज आर स्क्वायर, ये क्या बच्चों आइटा स्क्वायर विच इज माइनस वन, तो ये क्या बना माइनस वन बाई ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर, तो ये हमारा अमेजनरी कंपोनेंट, ये दोनों हमारे पास रियल कंपोनेंट है, अमेजनरी इनटू रियल, तो ये हमारा अमेजनरी कंपोनेंट आ गया, ठीक है। नेक्स्ट हम मल्टीप्लाई करेंगे दिस टर्म इनटू दिस टर्म, तो आर आर कैंसिल हो जाएगा, आइटा ओमेगा सी कैंसिल हो जाएगा, तो ये सिर्फ बनेगा बच्चों हमारा टू, ठीक है। तो सारा ये कैलकुलेशन करने के बाद हमारे पास ये चीज बनी, ठीक है। अगर हम कंपेयर करें बच्चों, कंपेयर अ रियल पार्ट फ्रॉम बोथ साइड्स, सो व्हाट वी हैव आर, देखो इधर तो हमारे पास है सिर्फ आर थ्री बाई आर फोर, ठीक है। देखो आर थ्री हमारी रेजिस्टेंस है वायर की और आर फोर भी हमारी रेजिस्टेंस है, अगर यहाँ पे कैपेसिटर या फिर इंडक्टर कुछ होता तो उनकी रेजिस्टेंस है जो वो इमेजिनरी हो सकती थी, ठीक है। बट यहाँ पे हमारे पास दोनों क्या है बच्चों, रेजिस्टेंस है, तो इनकी जो रेजिस्टेंस है कभी इमेजिनरी नहीं होती, ठीक है, तो इनकी रेजिस्टेंस रियल होती है। तो इसका मतलब आर थ्री बाई आर फोर की रेशियो जो है वो क्या है हमारे पास, एक रियल वैल्यू है, ठीक है। तो लेफ्ट साइड से रियल कंपोनेंट बच्चों क्या है, आर थ्री बाई आर फोर, और दूसरी साइड से टू, तो इसका मतलब हुआ आर थ्री इज टू आर फोर, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट रिजल्ट निकला यहां से, इसको मैं इस साइड पे लिख लेता हूं बच्चों, सो व्हाट वी हैव आर थ्री इज टू आर फोर, ठीक है, इसको आगे जाके हम यूज करेंगे, ठीक। सो नाउ हम क्या करते हैं, कंपेयर इमेजिनरी पार्ट फ्रॉम बोथ द साइड्स, इधर हमारे इमेजिनरी पार्ट क्या है बच्चों, जीरो, इस साइड हमारा इमेजिनरी पार्ट क्या है, ओमेगा सी बाई आर इंटू आर स्क्वायर माइनस वन बाई ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर, ठीक है। तो ये ओमेगा नॉन जीरो वैल्यू है हमारी, फ्रीक्वेंसी है, कुछ ना कुछ फ्रीक्वेंसी होगी, तो ओमेगा नॉन जीरो है, सी की वैल्यू भी बच्चों नॉन जीरो है, आर भी नॉन जीरो है, ठीक है। तो ये सारी नॉन जीरो टर्म जीरो से डिवाइड हो जाएगी, तो हमारा रिजल्ट बनेगा आर स्क्वायर माइनस ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर विच इज जीरो, तो ये बना आर स्क्वायर इज वन बाय ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर, ठीक है। अगर मैं दोनों साइड अंडर रूट ले लूं बच्चों, तो आर क्या बना वन बाय ओमेगा सी, ठीक है, और ओमेगा को लेफ्ट साइड में ले आऊं, तो दिस इज व्हाट वन बाय
आर सी, ठीक है। तो अगर मैं यहां से देखूं बच्चों, अमेगा मेरा क्या है, 2 पाई एफ विच इज 1 बाई आर सी। तो हमारा फ्रीक्वेंसी का फॉर्मुलेशन बच्चों क्या आया, दिस इज 2 पाई आर सी, क्लियर। सो दिस इज व्हाट द एक्सप्रेशन फॉर द फ्रीक्वेंसी इन केस ऑफ वीन ब्रिज ऑसिलेटर, क्लियर। तो फ्रीक्वेंसी बच्चों हमारी क्या आई, दिस इज 1 बाई 2 पाई आर सी, क्लियर। सो नाउ इसके बाद बच्चों क्या देखते हैं, हाँ जी बच्चों, ये तो हमारी एक्सप्रेशन ऑफ अ फ्रीक्वेंसी आ गई, कब, जब ब्रिज क्या है हमारी बैलेंस्ड है, ठीक है। अगर हमारी ब्रिज थोड़ी सी भी अनबैलेंस हो जाए तब कंडीशन ऑफ सस्टेन्ड ऑसिलेशंस क्या होंगी, दैट वी हैव टू डिस्कस, क्लियर। सो जब ब्रिज हमारी बैलेंस थी, फॉर बैलेंस्ड ब्रिज हमने क्या देखा बच्चों, वोल्टेज अक्रॉस आर टू सी टू, मैंने अभी बताया था दिस इज वी वन, मैंने जब लास्ट डायग्राम बनाई थी तो मैंने बताया था, एंड दिस इज वॉट वोल्टेज अक्रॉस आर फोर, ठीक है। सो उस टाइम हमारी ये जो पॉइंट बी है, यहाँ से जो हमारी इनपुट जा रही है फॉर द फर्स्ट ट्रांजिस्टर, ये कहाँ पे जा रही है, इनपुट टू फर्स्ट कॉमन एमिटर एम्पलीफायर, क्लियर। तो वो इनपुट बच्चों क्या होगी, वी आई विल बी इक्वल टू वी वन माइनस वी टू, क्लियर। एंड फॉर बैलेंस्ड सर्किट वी वन इज इक्वल टू वी टू, और वी टू होगी कितनी, अगर हम यहां से देखें बच्चों, ए पॉइंट से अगर हम ग्राउंड तक जाएं फ्रॉम दिस पाथ, तो हमें ये दिख रहा है हमारे पास दो रेजिस्टेंसेस लगी हैं, दिस इज सप्लाई वी नॉट एंड दिस इज ग्राउंडेड, ये रेजिस्टेंस आर थ्री है और ये रेजिस्टेंस आर फोर है, ठीक है। तो ये एक सर्किट बन रहा है फॉर द सिंपल वोल्टेज डिवाइडर सर्किट। अगर हमने फाइंड आउट करनी है वोल्टेज अक्रॉस आर फोर तो क्या होगी, एंड दिस इज सिंपली इक्वल टू वी नॉट इन टू आर फोर, क्योंकि इसके अक्रॉस हमने वोल्टेज देखनी है, एंड दिस वोल्टेज इज हाउ मच, दिस इज वी टू, क्लियर, डिवाइडेड बाई आर थ्री प्लस आर फोर, क्लियर। दिस इज द एक्सप्रेशन फ्रॉम द वोल्टेज डिवाइडर सर्किट, क्लियर। एंड ऑल्सो फॉर अ बैलेंस्ड ब्रिज अवर आर थ्री इज हाउ मच, 2R4, R3 बच्चों हमारी क्या है, 2R4 है। तो हमारी V1 is equal to V2 is equal to, तो क्या बन जाएगी, दिस इज V नॉट into R4 divided by R3 बच्चों हमारा है 2R4 plus R4, तो ये क्या बन गया, दिस इज what, दिस इज V नॉट into R4 by, दिस इज what बच्चों, दिस इज 3R4, कैंसल हो गया, दिस इज वॉट वी नॉट बाई 3। इट मीन्स दैट फॉर द बैलेंस्ड सर्किट V1 इज इक्वल टू V2 एंड दिस इज फर्दर इक्वल टू वी नॉट बाई 3। मैं लिख लेता हूं यहां पे V1 इज इक्वल टू V2 इज इक्वल टू वी नॉट बाई 3, क्लियर। बट हमें पता है बच्चों हमारा जो सर्किट है उस केस में जब हमारी ऑसिलेशन है वो किस तरह की आती हैं, हमारे पास ऑसिलेशंस आती हैं डैम्प्ड टाइप की, ठीक है। डैम्प्ड टाइप की ऑसिलेशंस मतलब उनका एम्पलीट्यूड जो है वो कम होता जाता है, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ता है, आउटपुट सर्किट से कुछ फीडबैक करवाना है ताकि जो लॉस हो रहा है हमारा वो कवर अप हो सके, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, VI इज नॉट इक्वल टू 0। अगर हमें उनको अनडैम्ड बनाना है तो हमारा VI 0 नहीं होना चाहिए। अगर VI, दिस इज व्हाट, दिस इज बच्चो VI विच इज इक्वल टू V1 माइनस V2, अगर ये 0 हो गया तो कोई फीडबैक नहीं जा रही, इसका मतलब कोई कंपोनेंट नहीं आएगा जो लॉसेस को कवर अप कर सके। बट हमने लॉसेस को कवर अप करना है इसलिए VI हमारा 0 नहीं होगा, ठीक है। अगर VI इज नॉट इक्वल टू 0 देन V1 माइनस V2 इज नॉट इक्वल टू 0, ठीक है। इट मीन्स दैट V1 इज नॉट इक्वल टू V2, तो ये दोनों वोल्टेज बराबर नहीं होंगी, ठीक है। ऑल्सो बच्चों हमने क्या करना है, यहाँ पे पॉजिटिव फीडबैक करनी है, क्योंकि हमें क्या करना है, मैग्नीट्यूड को इंक्रीज करना है लॉसेस को कवर अप करने के लिए। तो हमारा VI क्या होना चाहिए बच्चों,
पॉजिटिव होना चाहिए. इफ वी आई इज ग्रेटर देन जीरो मीन्स वी वन इज ग्रेटर देन वी टू, तो हमारी ये वोल्टेज क्या हो जाएगी, वी टू से थोड़ी सी बढ़ जाएगी. ठीक है, तो इस केस में बच्चों हमारी क्या है, अभी हमने देखा था वी वन हमारा गया था इज इक्वल टू वी टू इज इक्वल टू वी नॉट बाई थ्री. तो क्या हो जाएगा अगर ब्रिज, इफ ब्रिज इज स्लाइटली अनबैलेंस, वो थोड़ी सी क्या होगी बच्चों, अनबैलेंस्ड होगी क्योंकि वो बराबर नहीं है वोल्टेज अक्रॉस वी वन एंड इक्वल टू वी टू. ठीक है, सो क्या होगा, वी वन इज सिंपली इक्वल टू वी नॉट बाई थ्री एंड वी टू थोड़ा सा कम हो जाएगा और वो कितना रह जाएगा बच्चों, दिस इज वी नॉट बाई थ्री माइनस वी नॉट बाई अल्फा. ठीक है, तो अगर हमारी ये वोल्टेज वी वन एंड वी टू है, ये वी टू थोड़ी सी कम होगी तो वी आई बच्चों हमारी क्या आई, विच इज वी वन माइनस वी टू, दिस इज हाउ मच, वी नॉट बाई थ्री माइनस वी नॉट बाई थ्री, और ये टर्म क्या हो, चाहे इसको ऐसे लिख लेता हूँ मैं, वी नॉट बाई अल्फा. तो वी आई बच्चों हमारी क्या बनी, वी नॉट बाई थ्री माइनस वी नॉट बाई थ्री प्लस वी नॉट बाई अल्फा. ठीक है, तो ये क्या बन गई बच्चों, वी नॉट बाई थ्री कैंसिल हो जाएगा, सो वट वी हैव सिंपली वी नॉट बाई अल्फा. ठीक है, सो द इनपुट टू द फर्स्ट एम्पलीफायर इज हाउ मच, वी नॉट बाई अल्फा. ठीक है, तो अगर मैं बच्चों बात करूं फीडबैक सर्किट्स की, थोड़ा सा फीडबैक एम्पलीफायर्स में जाते हैं. सो दिस इज वॉट, दिस इज बीटा, दिस इज वॉट एम्पलीफायर. ये क्या है बच्चों, दिस इज द आउटपुट ऑफ द एम्पलीफायर. तो यहां से हम क्या लेते थे बच्चों, दिस इज द इनपुट ऑफ द फीडबैक सर्किट. तो इनपुट ऑफ द फीडबैक सर्किट क्या है बच्चों, वीओ, और यहां से हमारा एक सिग्नल जाता था जो क्या बनता था, वीएफ, और वीएफ ही हमारा क्या है बच्चों, वीआई. इट मींस दैट फॉर फीडबैक नेटवर्क, फॉर फीडबैक नेटवर्क इनपुट क्या होगी बच्चों, इनपुट इज वी नॉट एंड आउटपुट इज वीएफ विच इज इक्वल टू वीआई. ठीक है, मतलब हमारा कुछ इस तरह का सर्किट बन रहा है. ठीक है, मतलब फीडबैक नेटवर्क के लिए आउटपुट हमें दी क्या है, वी आई, और इनपुट बच्चों हमारी क्या है, वी नॉट. तो बीटा बच्चों क्या हुआ, दिस इज सिंपली वी आई बाई वी ओ, इट इज द रेशियो ऑफ आउटपुट टू द इनपुट. ठीक है, तो इस केस में अगर हम देखें बच्चों, दिस इज वी आई एंड दिस इज वी ओ, तो रेशियो इज हाउ मच, वन बाई अल्फा. ठीक है, और एक चीज मैं और बता दूं, मैंने V2 क्या सिलेक्ट किया है, V2 is what, V0 by 3 minus V0 by alpha and V2 is less than V1. V2 हमारा क्या है, अब less than V1 है. V1 कितना है बच्चों, V0 by 3. ठीक है, तो इस केस में ये अल्फा की वैल्यू है that is greater than 3. अल्फा की वैल्यू 3 से कम नहीं हो सकती और 3 भी नहीं हो सकती. ठीक है, अगर 3 से कम होगी तो ये V2 क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा. ठीक है, तो इसका मतलब V2 को अगर हमने पॉजिटिव भी रखना है और V1 से छोटा भी होना चाहिए, तो अल्फा की वैल्यू क्या होगी बच्चों, ग्रेटर देन 3. तो व्हाट इज बीटा, गेन ऑफ द फीडबैक नेटवर्क, दिस इज 1 बाय अल्फा विद कंडीशन क्या है, अल्फा इज ग्रेटर देन 3. ठीक है, तो इस केस में बच्चों क्या होगा, वी नो दैट, we know according to Bark-Poisson criteria what we have, according to Bark-Poisson criteria बच्चों हमारे पास क्या होता है, a beta is simply equal to 1. इसका मतलब a क्या हुआ बच्चों, 1 by beta, beta हमने already calculate कर लिया, that is how much, alpha, for alpha greater than 3. ये क्या हमारा बीटा, और बीटा में अल्फा आता है और अल्फा की कंडीशन क्या है, दैट इज ग्रेटर देन 3. तो इसका मतलब ए इज 1 बाय बीटा, तो दिस इज 1 बाय अल्फा, तो ए हमारा क्या है, अल्फा विद द कंडीशन अल्फा ग्रेटर देन 3. ठीक है बच्चों, तो ये हमारी क्या बन गई, कंडीशन
फॉर द ऑसिलेशंस. अगर हमें सस्टेन्ड ऑसिलेशंस लेनी है तो हमें पॉजिटिव फीडबैक चाहिए. पॉजिटिव फीडबैक के लिए हमारा वी टू वी वन से कम होना चाहिए, और अगर हमारा वी टू वी वन से कम है तो हमारा गेन है जो वो अल्फ़ा होना चाहिए, और अल्फ़ा की मात्रा कितनी है बच्चों? 3. मतलब गेन हमारा 3 से ज़्यादा होना चाहिए. ठीक है, सो दिस इज कॉल्ड एज द कंडीशन फॉर द ऑसिलेशंस. ठीक है बच्चों, सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है बच्चों, तो इस तरह से बच्चों हमने ये डिस्कस किया. सो दिस इज व्हाट, दिस इज वीन ब्रिज ऑसिलेटर. ठीक है, तो आप इसको ध्यान से पढ़ना बच्चों. अगर आपको मेरे लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिए.